उसमें जो हम लोग दिखाया था गोदरेज इओन का जो टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन, उसका ड्रेन मोटर का प्रॉब्लम था, बहुत ज़्यादा, तो उसका अभी हम लोग ड्रेन मोटर लाया हुआ है, उसमें ड्रेन मोटर रिप्लेस करेंगे। ये है मशीन का ड्रेन मोटर। बैन कर दो मशीन को, बैन कर दो। हाँ, जो ड्रेन मोटर टूटा हुआ है उसी से वो फंस जाता है, बार बार सोचता नहीं है ड्रेन मोटर, कभी सोच देता है, कभी ये होता है। ये ड्रेन मोटर का केबल टूटा हुआ है, जो दिखाया था। देखे है दूटा स्क्रू ड्रेन मोटर को, इसका भी हम लोग ड्रेन मोटर रिप्लेस करने के लिए लिया हुआ है।